Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I'm back with another interesting video. If this video is helpful for you, then don't forget to like, share and subscribe to my channel. आज की वीडियो होने वाली है पार्टी मेकअप लुक के बारे में. So guys, मैंने अपनी स्किन को प्रेप कर लिया है मेकअप के लिए. अब मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ पोर सेपरेशन प्राइमर. प्राइमर से आपके पोर्स ब्लर आउट हो जाते हैं, मेकअप एप्लीकेशन स्मूथ हो जाता है. नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ करने जा रही हूँ मेरा फेवरेट फाउंडेशन फेसेस कैनेडा का. एक फाउंडेशन एप्लीकेशन ब्रश की हेल्प से मैं इसे पूरे फेस पे स्प्रेड आउट कर लूँगी. देन एक स्टिपलिंग ब्रश की हेल्प से इसे अपने पूरे फेस पे ब्लेंड आउट कर लूँगी. ब्लेंडिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन मेकअप. ये फाउंडेशन लिटिल बिट लाइट लग रहा होगा मेरे स्किन टोन पे, बट आफ्टर ब्लेंडिंग ये मैच हो जाता है मेरे स्किन टोन से. नेक्स्ट मैं यहाँ पे कंसीलर यूज़ कर रही हूँ अपने अंडर आई एरिया एंड ब्राउ एरिया को ब्राइटन अप करने के लिए, और सेम कंसीलर को मैं एज अ आई बेस भी यूज़ कर रही हूँ. देन मैं अपने पूरे फेस को लूज पाउडर की हेल्प से सेट कर लूँगी. नाउ बहुत लाइटली मैं अपने आईब्रोज को फिल कर रही हूँ. मैं अपनी नेचुरल ब्राउ शेप को फॉलो करूँगी क्योंकि मुझे डार्क आईब्रोज पसंद नहीं है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द आई मेकअप. एक लाइटर शेड की हेल्प से मैं अपनी क्रीज को रिफाइन करूंगी पहले. सेम आई पैलेट से एक शेड डार्कर पिक कर रही हूँ मैं क्रीज रिफाइन करने के लिए. क्रीज को थोड़ा और डीपन करने के लिए ये बर्गंडी काइंड ऑफ अ शेड है, उसे अच्छे से बफ कर रही हूँ अपने क्रीज पे. आउटर भी मुझे थोड़ा डार्क चाहिए तो एक विंग क्रिएट करते हुए उसे ब्लेंड आउट कर रही हूँ आउटर भी पे. सेम आई पैलेट से एक मेटालिक काइंड ऑफ शेड है, अपने यहाँ पर इसको उससे ब्लेंड आउट करूँगी. नाउ एक ब्लू कलर की आई पेंसिल की हेल्प से मैं लाइनर ड्रॉ कर लूँगी एंड उसे स्मज आउट कर लूँगी. बहुत लाइटली मैं अपने फेस को ब्राउन्स अप कर रही हूँ. लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पे 2 लिप शेड को मिक्स किया है. विदाउट आई लैशेस कोई भी मेकअप लुक इनकम्प्लीट होता है, सो मैंने यहाँ पे लैशेस अप्लाई कर ली हैं एंड दिस इज द फाइनल लुक.
नाउ दैट्स ऑल फॉर टुडेज वीडियो गाइस, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।